कोडेलाइन बेस्ड कफ सिरप की इनलीगल तस्करी करने वाले 2 लोगों को मुंबई पुलिस की एंटी नारकोटिक सेल ने किया गिरफ्तार। मुंबई पुलिस क्राइम ब्रांच की एंटी नारकोटिक सेल ने मुंबई की सड़कों पर इनलीगली कोडेलाइन बेस्ड कफ सिरप की बोतल सप्लाई करने वाले 2 लोगों को गिरफ्तार किया है। मुंबई पुलिस एएनसी यूनिट डीसीपी प्रकाश यादव ने बताया कि पकड़े गए लोगों में से एक राजस्थान का है और दूसरा तमिलनाडु का। पकड़े गए लोगों के पास से पुलिस ने 570 CBCS की बोतल बरामद की है, जिसकी कीमत 2,85,000 बताई जा रही है। पकड़े गए आरोपी हिस्ट्री शीटर है। ये लोग दूसरे स्टेट से CBCS की बोतल्स लाकर मुंबई की गोवंडी बैंड्रा घाटकों पर वडाला थाने और भिवंडी एरिया में सप्लाई करने का काम करते थे। इस मामले में और भी अपडेट्स आ सकती है, तब तक के लिए आप गले न्यूज के साथ बने रहे।